क्या चीज हो तुम? कोई तुम्हें मारना चाहता है, कोई बचाना चाहता है और कोई तुम्हें गिरफ्तार करवाना चाहता है। पिंजरे में बंद शेर शेर ही रहता है। वो अलग बात है कि कुछ लकड़ बगैर उसे मारना चाहते हैं, कुछ कुत्ते उसे नोचना चाहते हैं, लेकिन कुछ है जिनकी दिल से कोशिश होती है कि शेर वापस आ जाए। क्या चीज हो तुम? कोई तुम्हें मारना चाहता है।